अस्सलाम वालेकुम भाई यूट्यूब फैमिली, कैसे सब उम्मीद है कि सब खैर ऑफिस से होंगे, अपने अपने घरों में खुश होंगे। ये लोग यहाँ पर खेल रहे, सबका नाश्ता बनाने के बाद किचन की सफाई कर ली है। अभी मैं ये बोलने लगी, पहले मैंने करना दरवाज़े साफ़ कर लेती हूँ। दरवाजे काफ़ी गंदे हुए हुए तो इनको साफ़ करती हूँ। उस रूम से भी झाड़ू लगा लिए, इससे भी अब है ना बस सिर्फ वॉश करना। तो पहले ये साफ़ करती हूँ, फिर उसके बाद वॉश करके थक के ना मर कैसे बोलता है ना, वही हो गया अभी। तो यहाँ पर है ना मैं फारिग हो गई थी, अभी ज़ोहर के अज़ान हुई है तो मैंने कहा चाय पीती हूँ, फिर साथ में मैंने कहा चाची की भी बना लेती हूँ। जी कोई दोस्त उसका नाम था नव्या। अच्छा, वो हर रोज मैं खिला के खेलती थी। अच्छा, कब आप इस्लामाबाद गई थी? कब हम इस्लामाबाद में रहते थे? जब तुम छोटी थी? तब मैं इतनी हो गई। ओहो, अच्छा, मुझे याद नहीं था। आपको याद था? ये मैंने आज अपना जो ड्रेस सिलवाया था ना, स्टिच कराया था, वो मैंने पहन लिया। अच्छा, भावलपुर चली गई है? ओह, फिर आप भी तो भावलपुर आ गई हो ना। और अचानक मैं इसके साथ ये दुपट्टा मैचिंग कर दिया, क्योंकि ये ना 2 पीस था, मैंने दुआ फादिया के लिए लिया था, फिर मुझे अच्छा लगा, मैंने कहा चलो मैं ही स्टिच करवा लेती हूँ और मैचिंग हो गया दुपट्टा। पर जो है ना चाय भी आ गई और इनकी थकावट नहीं होती थी। ये कह रही तुम भी सफ़र करो। मैंने कहा मैं भी सफ़र करके आई हूँ, लेकिन और सफ़र की अब हिम्मत नहीं है। बस बुरा हाल हो गया है। अब बुरा कल तो मैं सुकून से आई हूँ। खैर बच्चे मैंने आपके बेटे को पकड़ा के आराम से सुकून से सोती हुई आई हूँ। कल बड़े मज़े से आई हूँ। मैं कल मज़े में आई हूँ, मैं सो के आई हूँ कल। अच्छा। तो यकीन करें, चले फिर भी थकावट तो हो गई है। वहाँ पर भी ना यही था, कभी कोई आ रहा है कभी कोई सफर करना है ना। ये दो तो जा रहे हैं साथ में, मेरी भी टिकट आपके बेटे ने ना हो जाएगी। आपके बेटे ने ना मेरा सत्यानाश कर दिया। कहेगा अभी 8 दिन। हाँ, मेरी सफर। आपने उतारने के साथ में कौन सा? 1 मिनट चाय पी लूँ, सुबह से नहीं पी। पहले वाली भी ऐसे मेरी ठंडी हो गई थी, मैंने आधा कप अम्मा के साथ लिया था, उस टाइम ठंडी हो गई। बस अभी अधाई ही बढ़िया। यहाँ पर बच्चों के लिए कबाब और साथ में मैंने रोटियाँ बनाई हैं, क्योंकि दोपहर का टाइम में इनको लग गई है भूख। अच्छा ठीक है, तो बस ये इनको बना कर देती हूँ, फिर मैं खाना बनाना स्टार्ट करती हूँ। यहाँ पर है ना मैं खाना बनाना स्टार्ट कर चुकी हूँ। प्याज वगैरह यहाँ पर मैंने मीठा बना लिया, छोला बनाई थी, और यहाँ पर मैं चिकन का सालन बना रही हूँ। फिर इसके बाद जो है ना पुलाव बनाई। हम बना रहे हैं पुलाव। मम्मा बना रही हैं पुलाव। ये पहले सालन बना रही हूँ। अच्छा, मुझे लगा पहले पुलाव। चलो अब यहाँ पे आलू कटे और यहाँ पे चिकन और प्याज लहसुन अदरक भून रहे हैं। सही है। लास्ट में जब बनेगा, अभी ये सब्ज़ी बन गया ना। सब्ज़ी किस चीज़ की बन रही है? सब्ज़ी कोई भी नहीं बन रही, आपने तो बोला था चिकन का सालन बन रहा है और वो बन रहा है पुलाव बन रहा है। चिकन का सालन बन रहा है और बन रहा है पुलाव। आज मेरी फेवरेट चीज़ है, मम्मा बना रही है पुलाव। और अभी हमने आलू को मम्मा मतलब आलू काटेंगे। आज 2 चीज़ें बनेंगी ना। मीठा भी बनाएंगे। मीठे में क्या होगा? जली। मीठे में रसमलाई। हाँ। यहाँ पर हो गया हमारा। अब है ना इसमें मैं टमाटर ऐड करूँगी। आज थोड़ा सा ना अलग सी बना रही हूँ, तो देखते हैं कैसे बनती है। हर दफ़ा ना मैं कुछ अलग अलग करके ही टेस्ट बनाती रहती हूँ कि कैसे। पहले मैंने प्याज भूने, फिर उसके बाद चिकन लहसुन अदरक का पेस्ट, नमक और हरी मिर्ची डालिए, फिर अब आलू डाल दें। अभी इसमें टमाटर ऐड करूँगी और बाद में थोड़ी सी हम लोग इसमें दही ऐड करेंगे। मैंने टमाटरों के साथ साथ हल्दी, लाल मिर्च और नमक पहले से ऐड किया हुआ था। टमाटर तीनों में इसको अच्छे से भून के फिर इसमें 3 से 4 टेबल स्पून हम लोग दही ऐड करेंगे, तकरीबन आधी प्याली, क्योंकि उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमारे टमाटर भी अच्छे खासे उसमें भी रहने ये नहीं है। अभी मुझे चावल भी बनाने हैं और बहुत सारा काम है। यहाँ पर जो है ना मेरी रसमलाई रेडी थी, यहाँ पर इसने फूल रखे। अभी मैंने रायता भी बना लिया और हमारा सारा रेडी। चावल इधर हो रहे हैं, बाकी मैंने कहा जल्दी मैं ये सारा कर लूँ। मैं बर्तन रखती गई हूँ, अभी पहले बर्तन वॉश कर लेते, फिर हम लोग ना दस्तरखान लगाते हैं और है ना हम लोग
खाना खाएंगे। फिलहाल दुआ फाजिया इसको ऊपर रख दो, अभी नहीं है ठीक ठंडी, आराम आराम। मैंने बर्तन वगैरह निकाल के रख लिए। अली ऊपर मीठा भी होगा वो भी उठाना। बस यहाँ पर सारा कुछ धोने के बाद अभी मैं जा रही हूँ ऊपर से कपड़े उतारते हैं, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया। कपड़े उतार के आती हूँ और फिर मैं उनको रखती हूँ, सुबह लपेटूँगी। मैं आ गई हूँ ऊपर और बिल्कुल जो है ना ये चांद है, कुछ स्टार्स है और बाकी मेरी छत और मैं हूँ। रखे अपने कपड़े मैं वहाँ से वॉश करके आई थी और अभी ये देखिए, अभी तो ऊपर वाले उतार के हूँ, नीचे वाले तार पे अभी भी वैसे के वैसे। और ये हमारी पैकिंग वैसी की वैसी पड़ी हुई है। देखते हैं कि क्या होता है, क्योंकि मेरे साथ बार बार बोल रहे हैं कि नहीं तुम चलो चलो। मैं बार बार मना कर रही हूँ, वो बार बार बोल रही है और मुझे फिर अच्छा भी नहीं लग रहा। देखते हैं क्या होता है। वो कहते हैं नहीं टिकट भी एक तरफ की मैं तुम्हें देती हूँ, बस तुम चलो। तो देखते हैं क्या होता है। यहाँ पे ना मैं ट्रिक आजमा रही थी। मैंने वो किया था कि अगर आपके रस वगैरह थोड़े से नरम पड़ जाए ना, उनको माइक्रोवेव में रख के आप लोग कुछ कर सकते हो। वो और तो कुछ नहीं हुआ, हाँ ज़्यादा ही नरम होकर जल गए, ये कुछ हुआ। खैर ये ट्रिक तो नाकाम रही। बाकी हमारी चाय है ना इधर रेडी है, तो चाय पीते हैं। ये जो है ना ये सख्त हो गया, अंदर पड़े पड़े नरम थे, लेकिन अभी इस तरह से हो गए। लेकिन खैर जल भी गया, क्या कर सकते हैं। मैं वीडियो का एंड करने गई और पीछे से ये जल गए, मैं भूल भी गई। ये अब बन चुके हैं वो ब्राउन वाले। यहाँ पर चाची के लिए मैंने एग बॉयल किया है, जो कि मुझे पहले करनी थी, चाय बाद में बनानी थी, लेकिन ये अब हो गया। साथ में ब्रेड का एक पीस, उन्होंने टैबलेट खानी है क्योंकि उनके जैसे मैंने काफ़ी दर्द है थकावट की वजह से, और मेरा रात का चूल्हा वैसे का वैसे ही पड़ा हुआ। खैर इसको तो करते हैं हम लोग सुबह। फ़िलहाल मैंने अपने लिए चाय डाल ली है और ना एक रस भी उठाया, देखते हैं कि क्या जला हुआ टेस्ट है या नहीं है। तो चलें जी, आज की वीडियो का मैं ये एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ मेरी वीडियो आपको अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपनी दुआ में याद रखिएगा। अब पता नहीं बच्चों के स्कूलों का क्या होगा, कोई समझ ही नहीं आ रही, नहीं खुल रही। 18 तक फिर से छुट्टियाँ दे दी हैं और सारा कुछ समझ से मतलब है। इस साल है ना बच्चों की पढ़ाई टोटली जो है ना वेस्ट गई है। हमारा तो शायद था खैर इधर से उधर उधर से उधर, लेकिन बाकी बच्चों का भी सेम यही ही हाल हुआ है कि ना हर बच्चे की पहले गर्मियों की छुट्टी बढ़ाई है, फिर सर्दियों की छुट्टी बढ़ाई है, फिर अब ये वाला सारा कुछ आगे। अभी फिर 1.5-2 महीने बाद फिर गर्मियों की छुट्टियां दे देंगे। मतलब इस साल पूरे मतलब पाकिस्तान में ना बच्चों की छुट्टियां इतनी हुई हैं कि बच्चों की पढ़ाई का ना बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। बाकी इसके अलावा कल है ना छोटी सी ऐसे दावत की चाची के लिए, मैंने कहा चलो कुछ अच्छा सा बना लेते हैं घर पे। बाकी उनका फिर वही है कि चलो चलो, मैंने कहा चलो देखते हैं। फ़िलहाल तो आप यहाँ पर हैं, जब जाएंगी तो देखेंगे। कहते पहले तो तुम्हारा था कि बच्चों के स्कूल ओपन हो रहे हैं, अब तो स्कूल भी बंद है, क्या करोगी यहाँ पे घर पे बैठ के। उनका करूँगी तो कुछ नहीं कहते, तो फिर चलो तुम्हारा तो काम है ब्लॉगिंग वाला, तो वो तो तुम रास्ते में भी बनाती चलना, तो चलो देखते हैं कि क्या होता है। फ़िलहाल तो इरादा जो है ना ऊपर नीचे है, आधा है आधा नहीं है। उधर हमज़ा को बताया तो वो भी बहुत ज़्यादा खुश हो गया, सुमेरा वो भी खुश होगी, लेकिन देखते हैं कि क्या होता है। फ़िलहाल मेरा इरादा जो है ना 50-50% है, लेकिन बच्चे सारे फुल रेडी है। अली की तो टोटली तैयारी है क्योंकि वो चाची के साथ जा रहा है। बाकी मेरी और बच्चों की जो है ना 50-50% है कि हम जाते हैं कि नहीं जाते। कभी मैं जाती हूँ कभी मैं नहीं जाती। मैं चाची का क्या हो रहा है, मैंने कहा पता नहीं, चलें देखते हैं कि क्या होता है। फिर रात तो पहले मैंने कहा मैं नहीं जाती, फिर मैं रात का मैंने कहा चलो चलते हैं, आप भी क्या याद करेंगी, आप कहो। मैंने कहा मना करके मैंने 2 जगह में जाना है, तो कहते हैं तुम्हारा कोई दीन ईमान नहीं है। 5 मिनट बाद कहती है चलना है, 5 मिनट बाद कहते हो नहीं चलना। मैंने कहा अभी आप यहाँ पे है ना, जिस दिन आप जाएंगी ना उसी दिन हमारा भी फाइनल होगा। वैसे मैंने कहा मेरे बैग पैक ही पड़े हुए, बहुत ज़्यादा थकावट थी कल, बहुत ही ज़्यादा। परसों की थकावट फिर कल शुरू सारा दिन मतलब मेरा काम में लगा, कपड़ों में, नाश्ता, फिर खाना, फिर इसी में चक्कर में ना सारा दिन बस ऐसे बिज़ी रहा। वीडियो बहुत कम बनी, लेकिन टाइम बिल्कुल भी नहीं था वीडियो बनाने का। कभी मोबाइल बच्चों के पास होता था, कभी चार्ज पे, कभी कुछ कभी कुछ। बस ये सारी हमारी रूटीन रही है और उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आएगी। बाकी अपनी दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं कल एक नए व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह।